أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزان ایمان، آج ستمبر 1973 کی 30 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ یونس کی آیت 46 سے ہو رہا ہے. 10:46. آپ کو یاد ہوگا کہ سابقہ درس میں اور اس سے بھی پیوستہ میں بات یہ چلی آ رہی تھی کہ قرآن کریم کے سمجھنے کا طریقہ کیا ہے. قرآن کے الفاظ میں یہ بات تھی کہ یہ لوگ قرآن کی تکذیب کرتے ہیں, جلدی سے یہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں صاحب یہ غلط ہے, یہ جھوٹ ہے. تو اس کے لیے بتایا تھا کہ اس کی وجہ یہ ہے, ایک تو یہ کہ یہ اس کے حقائق اور معارف علمی سطح پر سمجھنے کی چیز ہے, تو یہ انہیں علم و بصیرت کی روح سے نہیں سمجھتے, یوں ہی دھاندلی سے نہ کرتے چلے جاتے ہیں یا اپنے ساز کا متواتر عقائد اور نظریات جو چلے آتے ہیں جن کی بنیاد علم و بصیرت نہیں ہے, کیونکہ یہ اس کے خلاف ہیں اس واسطے ان سے انکار کرتے ہیں. بارہ یہ چیزیں تفصیل سے ہو گئی تھی. ایک بات ان میں یہ تھی کہ دوسرا طریقہ یہ ہے, ان سے کہو کہ میں جو نظریات پیش کر رہا ہوں ان کو میں عمل میں لانے کے لیے میرے پاس اسمبلی پروگرام ہے, میں اس پہ عمل پیرا ہو رہا ہوں, تم مجھے اس کی اجازت دو کہ میں اپنے طور پر اس پر عمل کروں, تم اپنے طور پر اپنے نظریات پر عمل کرو, نتائج خود بتا دیں گے کہ کس کا دعویٰ صحیح ہے کون غلط کہتا ہے. یہ جسے پریگمیٹک ٹیسٹ کہتے ہیں کہ نتائج کے ذریعے سے کسی پروگرام کے عملی ثمرات کے ذریعے سے اس نتیجے پہ پہنچنا کہ وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے, اس پہ بڑی اہمیت دی گئی تھی. قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم انی عامل, کہ تم اپنے طور پر کام کیے جاؤ, مجھے اپنے طور پر کام کرنے دو, نتائج خود بتا دیں گے کہ کون اپنے دعوے میں سچا ہے یا جھوٹا ہے. بڑا ہی مؤثر اور اہم اور مبنی علی الحقیقت ایک دعویٰ ہے, لیکن اس میں بھی ایک چیز تھی, وہ بھی اس کے لیے تیار نہیں تھے اور وہ یہ بھی اس لیے سامنے جلدی سے نہیں لا سکتے تھے کہ وہ جو فطرت کا طریقہ ہے کہ بیج بونے میں اور فصل پکنے میں ایک درمیانی عرصہ ہوتا ہے, ایک وقفہ ہوتا ہے, یہ لوگ جو جھٹلاتے تھے وہ یہ کہتے تھے کہ تم یہ جو روز دعویٰ کرتے ہو کہ اس کا نتیجہ یہ ہوگا, قرآن نے جو کہا کہ ظالم کی کھیتی پنپ نہیں سکتی, تم یہ کہہ رہے ہو, تو ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں کہ اس کی الٹ ہو رہا ہے, ظالم تو پنپتا چلا جاتا ہے. وہ یہ کہتے تھے آ کر, ادھر سے جسے کہا جاتا تھا اس کی بھی صورت یہ نہیں تھی کہ وہ آ کر کہیں اور یہ کچھ کسی اسی طرح سے وہ بغل بٹو کو پھیرے اور اس کے بعد نتیجہ سامنے لے آئے, یہ بھی نہیں کر, یہ نہیں کر سکتا تھا. اسے بھی انتظار کرنا ہوتا تھا اس وقت تک کا. اور یہ واقعی یہ چیز جو ہے, آپ دیکھتے ہیں کہ جب بھی کبھی کچھ دھاندلیاں زیادہ ہوتی ہیں یہ اعتراض بھی بہت ابھر کر سامنے آ جاتا ہے کہ صاحب قرآن یہ کہتا ہے کہ ان کو کامیابی نہیں ہو سکتی, یہ تباہ ہو جاتی ہے, برباد ہو جاتی ہیں, قومیں جب اس قسم کے احوال و کیفیات میں سے گزرتی ہیں تو اس کے بعد اس نے سابقہ قوموں کی مثالیں دی ہیں کہ اس طرح تباہی آئی, اس طرح سے یہ ہوا, اور ہم دیکھتے ہیں کہ صاحب یہاں تو کسی کا کچھ بگڑتا ہی نہیں ہے, بلکہ روز بروز یہ لوگ اور زیادہ موفع الحال ہوتے جاتے ہیں, یہ غریب بے کس بے بس اور پستے چلے جاتے ہیں. یہ اعتراضات ابھر کے آ جاتے ہیں سامنے, ادھر سے بھی آتے ہیں ادھر سے بھی. بہرحال جو شخص ایک پروگرام کو لے کر نکلا ہے اسے عمل میں لانے کے لیے اس قدر مشکلات, اس قدر دشوار گزار راستوں سے اسے گزرنا پڑتا ہے
और इस पे एक लंबा अरसा लग जाता है। फितरी तौर पर दिल में यह ख्याल पैदा होता है कि या अल्लाह मुझे ईमान तो है, यकीन तो है इस पे कि ये खेती पकेगी, नताइज बरामद होंगे, तो क्या मेरी सारी उम्र इन्हीं मुश्किलात में गुजर जाएगी या ये मेरे सामने नतीजा सामने आ जाएगा। सामने नतीजा देखने की ख्वाहिश बड़ी आरजू बड़ी फितरी होती है, जी चाहता है कि ये ऐसा हो जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दावे से पहले की 40 साल जिंदगी अंदाजा लगाइए, उस जमाने में दौलत मेयारे तकरीम या इज्जत नहीं होता था, कैरेक्टर होता था। कैरेक्टर के एतबार से जिंदगी की यह कैफियत कि सारा माशरा आपको अमीन कहता, अपने मामलात में आपको सालिस मुकर्रर किया करता। कबायल के बड़े बूढ़े भी आते थे, जिस मामले में तनाजा होता था इख्तलाफ होता था इनसे उसका हल चाहते थे। तो वो माशरे में एक बड़ी मुअज्जज हैसियत थी, कोई तकलीफ नहीं थी, कोई दुख नहीं था, घर में आसाइश थी, आराम था, जन्नती जिंदगी थी। ये दावत शुरू की, चारों तरफ से मुखालफतें हजूम करके आ गई। वही माशरा के जो 40 साल तक इतनी इज्जत करता चला आ रहा था, उन्होंने वहां जीना दोबर कर दी। पत्थर पड़ रहे हैं, गालियां दी जा रही हैं, इल्जामात तराशे चले जा रहे हैं, हत्ता के वतन छोड़ देना पड़ा, घर बार छोड़ देना पड़ा, अजीज रिश्तेदारों ने साथ छोड़ दिया। आप सोचिए ना किस कदर सबर आजमाया मराहल होते हैं। और अगली बात ये कि वो जिस प्रोग्राम को लेकर निकले हैं उसके भी नताज महसूस शक्ल में अभी सामने नहीं आ रहे, बड़ा हिम्मत तलब था मरहल आइए। तो इसमें इस मासूम सी आरजू का दिल में मचल जाना कि या अल्लाह मेरी सारी उम्र इसी तरह से ये मार खाते हुए गुजर जाएगी या वो मेरी आंखों के सामने भी सामने आएगा। यानी ये नहीं कि उसमें यकीन नहीं रहा कि आए कि ना आए, आएगा तो जरूर, सिर्फ इतनी सी बात थी कि मेरे सामने वो ये हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। तो ये चीज वो जो पहली आयतें गुजरी हैं, आप देखते हैं कि उसमें फितरी रब्त है इस आरजू का। तो कुरान का तो अंदाज ये है कि वो चीजें मुसलसल बयान नहीं करता, गैप्स दरमियान में छोड़ता है कि तुम अपनी बसीरत से रब्त कायम करते हुए गैप को फिल इन करो। ये अल्फाज तो हुजूर के या ये आरजू उसका तो इजहार नहीं अल्फाज में आया, जवाब आया है उसका कि अच्छा ये बात तुम्हारे दिल में बेदार हुई, ठीक है होनी चाहिए, लेकिन हम तो किसान की हजार आरजुओं के बावजूद ये कभी नहीं करते कि जिस फसल के पकने में 6 महीने लगने हैं वो 5 महीने में पक के सामने आ जाए। कि किसान रोज दुआएं मांगता है, यही नहीं कि किसान के बच्चे भूख से मर रहे हैं उनकी खातिर ही ये कर दिया जाए कि शायद वो 4 महीने में पक के घर आ जाए, हम तो ये नहीं किया करते। यहां तो हर चीज कायदे और कानून के मुताबिक होती है, और किसी की आरजू वो कितनी ही मासूम और मुकद्दस क्यों ना हो उसकी खातिर भी हम उसमें तब्दीली नहीं किया करते। वहिमा मेरा यन्ना का बाद अल्लाह जी नाहम और नन्ना का, तुम्हें इससे गरज नहीं होनी चाहिए कि ये नतज तुम्हारी जिंदगी में सामने आते हैं या तुम्हारे मरने के बाद सामने आते हैं। यहां तो आगे ये कहा कि अलैना मर्जिहुम सुमल्लाहु शहीदुन अला मा यफालून, ये बात के खुदा जैसा एक कादर मुतलक देख रहा है कि ये क्या कर रहे हैं, तुम्हारे लिए ये काफी होना चाहिए। ये तमाम जो कुछ ये कर रहे हैं, इनके तमाम प्रोग्राम ने, इनकी तमाम हरकत और सकनात ने पलट कर आना है इसी हमारे कानून मकाफात के नुक्ते पर, और इसके मुताबिक इसका नतीजा मुरतब होना है। इसलिए तुम्हें इसमें घबराने की बात ये नहीं है, बाकी रहा यह कि शायद तुम्हारी जिंदगी में हो जाए या वो तुम्हारे बाद होगा। अजीजा ने मन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो एक तरफ, आज हमारा भी ये जी चाहता है कि इतनी लंबी मुसीबतें मुशक्कतें गुजारने वाले मजदूर को इतना तो कह दिया जाता, खैर कोई बात नहीं, तुम्हारे सामने ये सामने आ जाएगा।
लेकिन मैंने कहा है ना कि खुदा बनना तो जचता ही उसे है कि जो जज्बात में ना आ जाए। मैंने कहा मौका ये ऐसा है कि आज हमारे जज्बात में ये बात उठती है तो इतनी सी बात तो होनी चाहिए। जवाब इसका है यही अल्फाज है सूरह अर्राद की आयत 40वीं 13:40। गौर कीजिए जवाब क्या मिलता है। वइम्मा नुरियन्नका बाद अल्लज़ी नअदुहुम औ नतवफ्फयन्नका, वही अल्फाज है। तुम्हारी जिंदगी में ये नतीजे सामने आ जाए या तुम्हारी वफात के बाद सामने आए, तुम्हें इससे गरज नहीं है। सुनिए क्या है, कहा क्या है। फइन्नमा अलैकल बलागु व अलैनल हिसाब, तेरा काम यह है कि तू इस आवाज को पहुंचाए चला जा, पहुंचाए चला जा। ये कि ये नतायज कब बरामद करेगी इसका हिसाब करना हमारे जिम्मे है, तुम्हारे जिम्मे नहीं है। गौर फरमाया आपने, अपने फरीजे को अदा करते चले जाओ। यकीन तो है ना तुम्हें कि ये नतायज मुरतब होंगे, बात तो इतनी ही कहते हो ना तुम कि कब सामने आएंगे। अलैन अल हिसाब, उसके लिए कानून है हमारे यहां, उस कानून की रूह से नतायज मुरतब होते हैं। ये हम हिसाब कर रहे हैं कितने दिन अभी बाकी हैं फसल के पकने में, इसे हम पे छोड़ो। अलैक बलाव, तुम्हारे जिम्मे जो काम लगाया गया है या तुमने अपने जिम्मे जो फरीजा लिया है तुम उसे अदा करते चले जाओ, इस यकीन के साथ कि इसका नतीजा निकल कर रहेगा। ये कि वो कब निकलेगा नतीजा, ये हमारे हिसाब के मुताबिक हो, ये जवाब मिलता है अजीजाने। नजर बजाहर खासा हिम्मत शिकन है ये कि मुझे क्या मिलेगा, लेकिन जब यकीन मौकम हो तो फिर हिम्मत नहीं टूट होगा। अब ये बात कि मेरी जिंदगी में नहीं होगा, इसके मुतल्लिक कुरान ने एक ऐसी नफ्सियाती चीज कही है। उसने कहा यह है कि ये जो इतनी बड़ी हवस है कि मेरी जिंदगी में सामने आए, ये तो वही कहेगा कि जो समझे कि मौत के साथ मेरा खात्मा हो जाना है, और जब ईमान ये है कि जिंदगी जो है मुसलसल चलनी है, मौत मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, मैंने तो इसके बाद भी जिंदा रहना है, कि जब कैफियत फिर ये है कि तूने मरना ही नहीं है, तो फिर ये तुम्हारे दिल में क्यों ख्याल पैदा हो रहा है। हमारे मुतल्लिक जो तुम कहते हो कि बड़े लंबे लंबे दिन खुदा के होते हैं, जल्दी नहीं करता, उसकी वजह यह है ना कि हमने मरना नहीं है, करने को तो हम एक दिन में ये कर सकते हैं। मुश्किल क्या है जिसने एक कुन कहने से इतनी बड़ी कायनात जो वजूद में ले आया, क्या मुश्किल है कि उधर दाना डालो गेहूं का, दूसरे दिन पक के फसल सामने आ जाए, हमारे लिए कुछ मुश्किल नहीं है। लेकिन इसके बावजूद तुम देखते हो कि हम ये इस तरह नहीं करते, मुकर्रर किया हुआ कायदा है उसके मुताबिक ही वो चीज उगती भी उगती है, फलती है, फूलती है, पकती है, उतना वक्त लेती है। तो ये जो हमारे जहन में इस्तराब नहीं पैदा होता, उसकी वजह यह है कि हमने मरना नहीं है। तो जब तुम्हें भी यकीन ये आ जाए कि तुमने मरना नहीं है, तो फिर तुम इससे मायूस नहीं होगे कि मेरी जिंदगी में ये सामने आता है या नहीं। जिंदगी का पैमाना बदल दो, ये इस्तराब खत्म हो जाएगा। क्या बात, कुरान तो अजीजाने मान इंसान को छोटे पैमाने में खुदा बना देता है अपनी हदूद के अंदर रहते हुए। अब देखते हैं कि मकाम क्या दिया है, वाकई काम करने वाला थक के छोड़ देता है ऐसा, ये वो बेताबी है। आशिकी सबर तलब और तमन्ना बेताब, ये जो इस्तराब है ना कि दिल का क्या रंग करूं कूने जिगर होने तक, ये उसी के लिए होता है कि जिसे ये मालूम हो कि इसके बाद मैं नहीं रहूंगा, उसके बाद पासाजा के मन न मानम बच्चे कारखाही आमद, मैं ही नहीं रहूंगा तो फिर आओगे तो क्या होगा। वो कहता तुम्हारे दिल में ये ख्याल ही नहीं पैदा हो सकता कि मैं ना रहूंगा, तुमने मरना है कहीं, तुमने तो जिंदा रहना है। इस वास्ते ये जो पैमाना है यहां सामने आएगा या नहीं आएगा, इसके लिए तुम्हें मुजरब बेकरार नहीं होना चाहिए। देखते हैं अजीजा ने मन कि ये जो कुरान को मानने वाला मरते मोमिन है,
उसकी जिंदगी के ये तसव्वुरात कैसे बदल देता है। इतनी सी बात के साथ मेरी जिंदगी में सामने ना आया, मैं मर गया मुशक्कतें करता ही करता, मुझे क्या मिला, ये तसव्वुर ही ज़हन से उठ जाता है। यकीन ये होना चाहिए कि जिस प्रोग्राम को मैं लेके उठा हूं ये सदाकत पर मबनी है, नताज मुरतब होंगे, मेरी जिंदगी में हो जाए तो क्या, बाद में हो जाए तो क्या। हालांकि बड़े बड़े अरबाब अजम जो हैं वो भी इस मकाम पे कई दफा हिम्मतें हार देते हैं, सही नहीं था, नहीं होता, आखिरी वक्त में फिर आ जाते हैं, चलो अल्लाह अल्लाह ही करे, मायूसी का नाम होता है। वो क्या चीज है जिसकी बना पे कुरान ये कहता है कि ला तक़नतू मिन रहमतुल्लाह, ये जो है रहमतुल्लाह से सनूत, ये किसे होता है? वो यही चीज चाहता है ना कि मेरी जिंदगी में ये सामने आ जाए, ना मरने वाला प्रोग्राम ऐसा हो जिसकी सदाकत पे यकीन हो कि नताइज निकल के रहेंगे, और उसके बाद ये चीज कि मैंने तो मरना ही नहीं है, मायूसी आ ही नहीं सकती है। बड़े बड़ी अजीम चीज है जो कुरान इसमें कह गया। तो जब ऐसी ज़ात अक़दस व आज़म से जो खुदा से करीब करीम आहूद करीम जिसे हम कहते हैं उसे ये जवाब मिल रहा है, तो दूसरे जो है केड़े बने ने साधु सराफ होंगे है कि इनकी इनके लिए खुदा अपना कानून बदल देगा, हिसाब बदल देगा कि हाँ साहब हमने तो जल्द मर जाना है, जल्दी जल्दी हमें कुछ करके दिखा दीजिए। ये जो नशात कार है ये इन चीजों के अंदर खुशी के नतीजा मेरे ही सामने आ जाए, ये तो उसी के लिए है कि जिसने मौत के मुतल्लिक समझना हो कि उससे खात्मा हो जाता, न मरने वाला जो है उसको कभी ये इस तरह पैदा नहीं होता। कहा कायदा है, कानून है, सुनो क्या कानून है। जो आज चला आगे ये सिलसिला, पहली बात ये कि वाले कुल्ले उम्मत रसूल फैजा जा रसूल हम कुदिया बैना हम बिल किस्त महुम ला युज़लमून। पहली चीज तो ये है कि गलत चलने वालों के सामने उनको वार्निंग देने वाला आना चाहिए, वार्निंग मिलनी चाहिए, उनको तंबीह होनी चाहिए कि यह गलत रास्ता है जिसपे तुम चले जा रहे हो। कुरान ने मुतद्दिद मकामात पे कहा है कि हम यूं ही किसी उम्मत को तबाह नहीं कर दिया करते ताबते कि उन्हें यह पता ना चल जाए कि हम जिस रास्ते पे जा रहे हैं गलत। पहली चीज तो ये, जब तक नबूवत का इजरा था उस माने तक रसूल आता था, खत्म नबूवत के बाद रसालत बाकी है हजूर की, कुरान बाकी है क्यामत तक, इसके माने ये हैं, यही है रसालत पैगाम, ये बाकी है। गलत चलने वाली कौमें जो है आज ये नहीं कह सकती कि हमें इसका इल्म नहीं था। तो कहा यह कि एक तो ये है कि उनको ये इल्म हो जाना चाहिए, जब ये इल्म हो जाता है वार्निंग मिल जाती है उसके बावजूद वो कौम सही रास्ते पे नहीं चलती। अब देखिए जिसे आम अल्फाज में तो इत्तेमाम हुज्जत से कहते हैं, इत्तेमाम हुज्जत नहीं है बल्कि ये बड़ा ही इंसाफ के मुताबिक है ये कि गलत चलने वाले को ये तो बता दिया जाए कि रास्ता गलत है। यहीं से एक चीज कानूनी, यहां से एक चीज सामने आती है जो कुरान ने कहा है कि जब तक एक बताने वाला ना आए हम कौम को हिलाक नहीं करते। कानूनी नुकता यह है कि कानून मुल्क का जो है उसकी इस तरह से तशहीर होनी चाहिए कि हर फर्द को मालूम हो कि कानून क्या कहता है। गलत माशरे के अंदर पहली चीज ये है कि वो कानून उसका पता ही नहीं चलता किसी को, वो क्या है कब बन गया, फिर उसके बाद जो अमेंडमेंट्स होती हैं उनके मुतल्लिक पता नहीं, अच्छे अच्छे लायर जो है उनको मालूम नहीं होते, आवाम को तो एक तरफ रहा, पता ही नहीं होता उनको। कोई मशीनरी ऐसी नहीं होती कि जिसके जरिए से हर फर्द तक ये बात पहुंच जाए कि कानून क्या कहता है, ये होती नहीं। और कानून ये कहता है कि इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो एक्सक्यूज, ये कि साहब इस कानून का हमें पता ही नहीं था ये उधर काबले समाप्त नहीं हो सकता। कुरान का जो अदल का बुनियादी तसव्वुर है उसमें ये बात है कि ये बात पहले पहुंचाई जानी चाहिए कि गलत क्या है सही क्या है, फिर उसके बाद आगे जब ये हो जाता है तो वो कहता है कि कुदिया बैना हूं बिल किस्त। अजीब चीज है, यहां मैंने कहा था ना कि कानूनी नुकता, वो कहता है इंसाफ के मुताबिक फिर फैसला होता है, और इंसाफ का पहला तकाजा ये है कि उसे मालूम हो कि कानून क्या है, मैं उसकी खिलाफ वर्जी कर रहा हूं या उसके मुताबिक चल रहा हूं।
कुदिया बहना हूं बिल्किस, कानून के तकाजा पूरा नहीं होता। अगर कानून इस तरह से कानून की तशरीह ना की जाए कि हर फर्द को मालूम हो कि कानून क्या कहता है। इसीलिए हमारे यहां दौरे अव्वल तो एक तरफ रहा, वहां तो ये ऐसा इंतजाम था। उसके बाद का जमाना भी जो हमारा था, जब पिछले नकूश अभी बड़ी चले आ रहे थे मुमलकत की तरफ से, जिसे आप मुफ्ती कहते हैं ना, ये मुफ्तियां खान वाला नहीं सी हुंदा, ये गवर्नमेंट की तरफ, हुकूमत की तरफ से इंस्टीट्यूशन चुकी है कि हर फर्द मालूम करना चाहे कि फलां मामले में कानून क्या कहता है, तो वो वहां जाके उनसे मालूम कर सकता था बगैर मुआवजे के। कानून का तो उस जमाने में मुआवजा होता ही नहीं था, देना ही नहीं पड़ता था। यानी ये गवर्नमेंट की तरफ, हुकूमत की तरफ से ये मुकर्रर होते थे कि वहां जाके वो ये पूछ ले के जी फलां मामले में कानून क्या कहता है, काजी नहीं वो होते थे, वो इसके पर्टिकुलर केस में फैसला नहीं देता था वो शख्स, वो सिर्फ ये बताता था कि ऐसे मामलों में कानून क्या है। वो इसके लिए था कि कुरान ने ये शर्त आयद कर रखी, कुदिया बैनहुम बिलकिस्त, किस्त का तकाजा ये है कि पहले रसूल आए। आप देखा किस किस अंदाज से कुरान बात कर जाता है, वहुम ला युज़लमून, यूं किया जाएगा तो इसे आप जुल्म नहीं कह सकते, तुझे पता ही नहीं, कोई बताया ही नहीं, कोई इंतजाम ही नहीं, मुझे मालूम ही नहीं था, और यूं ही मेरा कैमरा दबाए जा रहे हैं। बिल किस्त उस वक्त होगा जब पहले रसूल आए, वहुम ला युज़लमून, यूं होगा। तो यकूलूना मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिकीन, कहा ये ठीक है तुम्हारे जी में भी ये आरजू मछली, लेकिन ये तो एतराज के तौर पर ये कहते हैं कि कहिए जो तुम कहते हो, तबाही आएगी, तकरीब होगी, गिरफ्त होगी, कब होगी, ये मता का वक्त आ गया। पूछा जाता है रसूल से जो रोज उनसे कहता है कि तबाह हो जाओगे, ठीक है, किसी मियां से भी पूछते हो, बहरहाल वो ये पूछते हैं कब ऐसा होगा, कहा मुझसे पूछ रहे हो ना, अजीब चीज है आगे जो कही गई। कहा मैं तुम्हें बताऊं मेरी हैसियत क्या है इस मामले सारे के अंदर, मेरी हैसियत यह है कि ला अमले को ले नफसी दर्रम वला नफा, तुम तो एक तरफ रहो, मैं तो अपनी जात के लिए भी किसी नफे नुकसान का कोई इख्तदार और कोई इख्तियार नहीं रखता, कि जाए कि तुम्हारे मुतलक मैं फैसला दे दूं कि यहां साहब परसों मारे जाओगे तुम। और दूसरी चीज इसमें, दूसरे मकामात पे कुरान ने यह कहा है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से, कि इसकी वजह यह है कि जैसे तुम्हें गैब का इलम नहीं कल क्या होने वाला है, मुझे भी नहीं इलम, नफे और नुकसान से वो नुकसान से वो बचता है, नफा वो ज्यादा कमाता है जिसे जरा पहले पता लग जाए। आपका मालूम है जरा पहले पता लगने से क्या क्या कुछ नहीं हो जाता, ये बजट अनाउंस करने से पहले पहले कितने ये गिद्धों की तरह उड़ते फिरते हैं ऊपर इन ऐवानों के कहीं से भिनक कान में पड़ जाए कि किस चीज के ऊपर टैक्स लिया लगने वाला है। इतनी सी इंफॉर्मेशन जो है वो सेल होती है, जब लाखों में सेल होती है वो बिकती है, जरा सा पहले पता चल जाए। ये सारी करामात, ये सारी मजारे, ये सारे नंग दड़ंग खाते इसी चीज का है कि जरा मुझे पहले पता लग जाए, यही पूछते हैं ना जाके। तो ये मुकर्रबीन कहलाते हैं जो पहले कुछ बताते हैं। यहां सबसे बड़ा मुकर्रब जो है कायनात के अंदर, सबसे बड़ा मुकर्रब इंसान, वो कहता है मुझे तो अपने मुतल्लक भी पता नहीं कि कल मेरे साथ क्या गुजरने वाली, क्या बात है अजीब बात, इल्ला माशा अल्लाह, ये कुछ भी खुदा के कानून के मुताबिक ही होता है। ये मैं जिम्न नर्ज कर लूं, ये जो कंस्ट्रक्शन है इल्ला माशा अल्लाह की, पहले तो इसे समझ लीजिए कि यह कुरान अरबों की जुबान में नाजिल हुआ है, तो उस जुबान में जो मुहावरे, जो अंदाज, जो तराकीब, जो अल्फाज थे, कुरान समझने के लिए पहले उनका समझना जरूरी है। ये जो कंस्ट्रक्शन है इल्ला माशा अल्लाह, अरबों के हां ये मौजूद थी, और ये उस वक्त कहते थे जब इसमें उन्होंने कहना हो कि हतमी तौर पर यह बात है, यकीनन ऐसा है, ये कंस्ट्रक्शन
ये जो तर्जमा है मगर वजूद इसके जो अल्लाह चाहे, ये हमारा आपका तर्जमा है। अरब ये तर्जमा नहीं करते थे इसका, वो कहते ये थे कि हतमी तौर पर ऐसा ही होगा। कुरान ने आगे ये इजाफा कर दिया कि ये इसलिए होगा कि हर चीज कानून के मुताबिक होती है और कानून को हम बदलते नहीं है, इसलिए इल्ला माशा अल्लाह के ये माने मुतय्यन हो गया। खुदा के कानून के मुताबिक जो बदलता नहीं है तो बात वही होगी कि ये हतमी तौर पे होगा ऐसा, जिन्नन बात। काफिर ये चीज के साहब ये जुल्म करने वाले जो हैं तबाह फौरन क्यों नहीं होते? कहा इसलिए कि वो जो मशीयत है जिसका कानून जो है खुदा का, फिर समझ लीजिए मशीयत के भी वो माने नहीं जो हमारे यहां जहनों में है। हमारे यहां जहन में तो मशीयत के माने हैं ना, जहां कायदा कानून कुछ नहीं, जिसे हम कहते हैं मर्जी अल्लाह की, खुदा की मर्जी ऐसी थी। मशीयत के भी ये माने नहीं, मशीयत के माने हैं खुदा का वो कानून जो वहां बना था जहां हमारी रसाई नहीं है। कानून, कानून है मशीयत। जब वो इस कायनात में आ जाते हैं तो कहीं कानून फितरत कहलाते हैं, कहीं वो कवानीन तमद्दुनी जिंदगी कहलाते हैं जो कुरान के अंदर हैं, और वहां जब तक खुदा के यहां होते हैं उन्हें कवानीन मशीयत कहा जाता है। बहरहाल कहा अब तुम्हें बताऊंगी कि ये भी जल्दी मचा रहे हैं, तुम्हारे दिल में भी ये आरजू उभर रही है कि जल्दी से आए। लेकुल्ले उम्मत अजल, वो अजल तो हमारे यहां तो मौत ही के लिए होता है। ये लफ्ज अजल के माने असल में एक मियाद होती है, एक वक्फा होता है जो बीज बोने में और फल के पकने में दरमियान होता है, ये अजल मियाद को कहते हैं। और उस मियाद का जो आखिरी लम्हा होता है जहां उसने खत्म हो जाना होता है उसे भी उसकी अजल कही जाती है। वक्फे का हर लम्हा अजल होता है, आखिरी लम्हा भी अजल होता है। वो कहा कि ये फिर ये लकुल्ले उम्मतिन अजल आ गई, फिर वही तकदीर का मसला हमारे यहां मजूसियों का। फिजाब कुरान कहता है हर कौम की एक अजल होती है, मुकर्रर होती है, तो ये तो मुकर्रर शुदा है बात कि इस कौम ने इतना अरसा जिंदा रहना है, उसने इतना अरसा जिंदा रहना है, ये तो पहले से मुकर, ये पहले से मुकर्रर किताब का ये तर्जमा नहीं, अजल का ये तर्जुमा पहले। इतनी सी चीज ली ले कुल्ले उम्मतिन अजल, और दूसरी जगह ये ना देखा रीना ने मान वही तशरीफे आयात लीजिए 13:38 13:38 मिलाइए दोनों आयतों को, ले कुल्ले उम्मतिन अजल वाले कुल्ले अजल इन किताब, हर कौम के लिए एक मियाद होती है उसकी मौत और जिंदगी, और हर मियाद के लिए कानून मुकर्रर। बात साफ हो गई, वो एक कानून मुकर्रर है इस किस्म के काम करने वाली कौम ये होगी। इस मरने वाले के लिए भी तो ये सूरत है, बाज अमराज ऐसे होते हैं 10-10 साल तक मर्ज चलता चला जाता है, मौत की तरफ हर कदम जाता है उसका, हर कदम उसका उठ रहा होता है मौत की तरफ, लेकिन मौत आती है पर नहीं आती, वो भी अजल होती है। एक वो भी अजल होती है कि डॉक्टर साहब रात अच्छा भला सोया, सुबह उठा तो मरा पड़ा था, रात तो एक तरफ रहा, वो कहते हैं चलते हुए यूं ही गिर पड़ा मर गया। इसके लिए भी कानून होता है। तो जब कहा कि कौमों के लिए कानून है तो देखना यह है कि फिर वो कौमें किस किस किस्म का काम करती है। ले कुल्ले उम्मतिन अजलन वाले कुल्ले अजलन किताब, जिमनन बाद याद आ गई। हमारे यहां ये जो अभी अब नबी आते हैं अजीब किस्म के जाहिले मुतलक होते हैं, ये बहाइयों के यहां भी दावा किया बाद ने, और उसके बाद बहाउल्ला ने कहा ये के साथ जो किताब आती है खुदा की तरफ से उसके लिए एक पीरियड होता है, एक जमाना होता है, उस जमाने तक के लिए वो किताब जिंदा रहती है, उसके बाद फिर उसका जमाना खत्म हो जाता है, जैसे कैलेंडर होता है 31 दिसंबर को साहब खत्म, रेलवे के टाइम टेबल हर 6 महीने के बाद वो बदलता है। तो उन्होंने कहा कि वो हर किताब के लिए एक वक्फा होता है,
उसके बाद वो उसका पीरियड खत्म हो जाता है, फिर एक नई किताब आनी चाहिए। ये है उनके यहां का मौका। वो अपने हर दावे को कुरान से पेश करते हैं, लेकिन एक तरफ ये भी मानते हैं कि ये कैलेंडर खत्म हो गया था 31 दिसंबर को। व्याद या तरीका उसे कैलेंडर नाल मिल दिया गया। दलील इसी कुरान से लाते हैं। दलील ये लाया गई वाले कुल्ले किताब नजर, हर किताब के लिए एक पीरियड होता है, और कुरान में है वाले कुल्ले अजल किताब, हर मियाद के लिए कानून होता है। कुरान में कहीं नहीं आया वाले कुल्ले किताब नजर, या ये कि कुरान के मुतल्लिक ये कहीं आया हो कि इसकी भी एक मियाद है, एक जमाना है, एक पीरियड है जिसमें ये रहेगा, वो तो कयामत तक के लिए दिया गया है। बहरहाल हर कौम के लिए उसके प्रोग्राम और अमाल के मुताबिक। ये क्या है जो अजल है? ये वो कश्मकश का जमाना है जो जिंदगी और मौत के दरमियान मरीज के अंदर जारी होता है। हिलाक करने वाले अनासर एलिमेंट्स अटैक करते हैं, मुदाफियत करने वाले उसके मुकाबला करते हैं, कश्मकश होती चली जाती है। मुकाबला करने वालों में जब तक कुव्वत मुदाफियत रहती है जिंदा रहते, जिस दिन कुव्वत मुदाफियत खत्म हो जाती है, शिकस्त खा जाते हैं, उसे मौत कहा जाता है। जो कुछ आपके यहां इलाज या चिप या डॉक्टर करता है, वो सिर्फ इतना होता है कि वो जो मुदाफियत करने वाले अंदर कुव्वत है, उस कुव्वत को और मजीद तकवीत देता है। ये जो अरसा दरमियान में रखा गया है एन अदल के मुताबिक है कि इनको वार्निंग दिए जाओ, ये बताया जाओ मर्ज ये है तुम्हारा, हिलाकत आफरी अनासर इस तरह से तुम पर मुयसर हो रहे हैं, उसकी मुदाफियत का ये तरीका है, उनको ताकत बहन पहुंचाने का ये बढ़ावा है, करते चले जाओ। इसके बावजूद वो अगर नहीं करता तो फिर एक दिन मुदाफियत की कुव्वतें जवाब दे जाती है और ये उस कौम की फिर हिलाकत होती। कहा इसके मुताबिक होता, लेकिन ये समझ लीजिए कि इस दौरान में तो अभी इसका चांस होता है, मोहलत होती है कि अगर वो अपनी रविश को बदल ले तो फिर उसका पलड़ा मुदाफियत का भारी होता है। आपको मालूम है कि कुरान ने आखिरी फैसले के लिए जो कहते हैं मीजान खड़ी होगी कियामत में, उसमें कहा यह गया है कि एक एक जर्रा गलत और सही का तोला जाएगा। वहां भी जो मेयार मुकर्र किया है कुरान ने, सकुलत मवाजीना व खफत मवाजीना का है, कि पलड़ा भारी कौन सा है। ये जो हिलाकत आफरी कश्मकश होती है हमारे अंदर, कोई भी सांस लेने वाला ऐसा नहीं है जिसमें ये हिलाकत आफरी चीजें अंदर नहीं जाती। होता यह है कि वो मुदाफियत करने वाला पलड़ा भारी होता है, जिसका ये पलड़ा भारी होता है वो जिंदा रहता है। ये वजह है कि इंसान मासूम नहीं पैदा किया गया, इससे लगजशें होती हैं। सवाल ये होता है कि क्या तखरीबी कामों का पलड़ा भारी हो गया है या तमीरी कामों का पलड़ा भारी है। कौमों की भी यही सूरत होती है, तखरीब में वो उतरती हैं, अगर तमीरी कामों का पलड़ा भारी रहता है तो वो उनको जिंदगी मिलती जाती है, अभी मोहलत होती है। जब ये कैफियत हो जाए कि तखरीब भी पलड़ा भारी हो जाए और उसके बाद फिर उनकी अजल आती है, जब ये वक्त आ जाता है तो कहा फला यस्ताखिरून सातम वदा यस्तकदमून, फिर उसमें एक लम्हा की भी कमी बेशी नहीं हो सकती। उस वक्त फिर तबीब मरीज की बाली से मायूस उठ जाता, नो होप। वो किस वक्त कहता है नो होप? अभी सांस तो आ रहा होता, जब वो देखता है कि मुदाफियत का पलड़ा बहुत ऊंचा चला। ये है जो कुरान ने असूल बताया है, इसके मुताबिक कहा कि तुम भी नहीं जल्दी कर सकते हो, ना तुम्हारी आरजुओं की खातर हम जल्दी से इनका पलड़ा झुका देंगे, इंसाफ के खिलाफ होगा, ना इनका ये तकाजा के साहब बताओ जल्दी से करके तब ईमान लाएंगे। कहा सवाल ही नहीं, हमने इनके ईमान से कौन सा वोट हासिल करना है कि बिल पास नहीं होगा हमारा, वो तो इनकी अपनी जिंदगी और मौत का सवाल है, हम तो सिर्फ कानून देने वाले हैं। इसलिए
न इनके लिए न तुम्हारे लिए। लैसा बेअमानी है तुम गला बेअमानी है अहले किताब, वहां कहा न तुम्हारी आरजुओं के मुताबिक न तुम्हारे मुखालफीन की आरजुओं के मुताबिक, ना भा यहां तो फैसले कानून के मुताबिक होते हैं। या वो वक्त आ जाता कहा कि कुल अरा है तुम इन अताकुम अजाबहु बयातन और नहारम मा जा यस्ताजिलु मिन्हुल मुजरिमून। कहा दूसरी बात इनसे ये पूछो कि अगर तो कोई मरीज ये पूछे तबीब से रोज कि डॉक्टर साहब मैं कब अच्छा हो जाऊंगा, तो उसका यह पूछना काबिले इल्तफात हो, हमदर्दी चाहता है। और अगर रोज वो ये पूछे कि डॉक्टर साहब मैं कब मरूंगा, मरता क्यों नहीं हूं, अब सोचो तो सही कि इसको क्या जवाब दे। आगे बात ये कह रहे हैं, कहा तुम इनसे ये कह रहे हो कि तुम्हारी रविश ऐसी है कि तबाह हो जाओगे, इनसे पूछोगे कभी कोई मरीज ये पूछा करता, और ये दिन रात तुमसे ये पूछते हैं कब तबाह होगा, बताओ भाई जरा बात सुन जाना कि वो हम तबाह कब होंगे। अरे तुम वक्तो वो कौन सा वो ईद का चांद है जो तुम ये कहते हो कि साहब निकलता है 29 को या नहीं निकलता, तुम तो मौत का पैगाम है उसके लिए जल्दी में जा रहे हो। माजा यस्ता के तुम मुजरिम जिस चीज के लिए जल्दी कर रहा है वो कौन सी चीज इसके लिए ऐसी बायस मुसर्रत या नशीद इंबसात है जिसके लिए ये रोज कहता है कि साहब बताओ कब आएगा। सुम्मा इजा मा वका मंतुम बही, कहले ये है बात के रोज पूछते हो कि साहब इस वक्त तो हम तुम्हारी बात का यकीन नहीं करते, जब मौत आ जाएगी तो उस वक्त हम मान लेंगे कि हाँ तुमने सच कहा था, तो कहा अल आना, तो उस वक्त तुम्हें ये मानना फायदा क्या देगा। फिर ये सवाल गलत, जब उसके बाद ये मोहलत का वक्फा ही नहीं रहेगा, कितनी कुव्वत मुदाफे डॉक्टर क्यों ना बढ़ा दे, वो मुकाबला ही नहीं कर सकेंगे तकरीबी एलिमेंट्स का, तो फायदा क्या होगा उस वक्त तुम्हारे ईमान लाने का, डॉक्टर से कहने का कि हाँ साहब हम मानते हैं बहुत अच्छे तबीब हो तुम, उस वक्त कुछ फायदा ही नहीं है। वक़द कुंतुम बिही तस्ताजिबून, पहले इतनी जल्दी में चाहते थे और जब हलाकत सिर पे आ जाएगी तो उस वक्त फिर तुम कहोगे कि हाँ हाँ साहब हम ईमान लाते हैं, तो फायदा क्या है उस वक्त, इस वक्त सोचो समझो, अभी उसके लिए मोहलत है तुम्हारी। देखते हैं अजीजा ने मन कौमें समझती नहीं है, अजीब बात है, पता नहीं क्या हो जाता है ये कौमों को, कुछ इंसान के मुतल्लिक समझ में बात नहीं आती। जरा बाहर खड़ा हुआ आदमी देख रहा होता है कि तबाही की तरफ चले जा रहे हैं, लेकिन ये जो जा रहे होते हैं इन्हें दिखाई नहीं देता कि तबाही की तरफ जा रहे हैं। सुन्ना कीला लिल्लज़ीना ज़लमू ज़ूकू अज़ाबल खुल्द, उस वक्त तो फिर सवाय इसके कि ये इनसे कहा जाए कि नहीं भाई ये जो अब तबाही आ गई है ये तो अब हमेशा रहने वाली है, यानी ये तो इस वक्त टल नहीं सकती, मौत आ गई, इसका वक्त आ गया। और वहां भी याद रखिए ये बात नहीं है कि हमने कुछ फैसला कर दिया था और हमारी मर्जी के मुताबिक ये होगा और अब नहीं तुम बच सकते, कतर नहीं। हल तुझ जाओ ना इल्ला बेमा कुम तुम तक से भूम, ये तो तुम्हारे अपने ही किए का नतीजा है जो तुम्हारे सामने आए, हमने तो सिर्फ कानून मुकर्रर किया था, ये तुम्हारे सामने आ गया। आगे कह रहा वह यस्तंभ उनका अहक्कुन हुआ, और जब ये इनके कहने के मुताबिक रोज जो ये कहते हैं तो तबाही उसी वक्त नहीं आती, तो तुमसे पूछते हैं कि यार सचमुच बताओ ईमानदारी से यही मजाक करते हो या वाकई ठीक कहते हो, तो कहता ये पूछते वो जो तुम्हें इससे पेशतर हर मामले में सादिक और अमीन कहा करते थे, तुमसे फैसले कराने आते थे, तुम जब इनकी तबाही के मुतल्लिक ये बात कहते हो कि इस रविश से तबाह हो जाओगे, तो कैफियत ये है कि यही नहीं कि खुद सोचो गौर फिक्र से उस पर तवज्जो नहीं देते, सोचते नहीं, बल्कि तुमसे आके पूछते हैं कि भाई सचो सच बात क्या ठीक है जो कुछ तुम कहते हो। ई व रब्बी इन्नहु लहक, हां और मेरा परवरदिगार शाहिद है इस चीज के ऊपर कि इन्नहु लहक, देखिए अरबी जुबान जानने वाले जानते हैं, ई व रब्बी इन्नहु लहक,
बिल्कुल हकीकत है जो कुछ मैं कह रहा हूं, बिल्कुल हाँ। और मेरा खुदा इस पे शाहिद है, मैं अपनी तरफ से थोड़ा कह रहा हूं। और रब भी यहां कहा है कि जो किसी शय को नुकता आगाज से आखिर तक बतदरीज पहुंचाता है, तो ये चीज तदरीजन होती है। इसलिए उसका जो प्रोग्राम है तदरीजन ले जाने वाला, वो इस पे शाहिद है कि ये होकर रहेगा। वमा अंतुम बेमोजीन, याद रखो तुम उसके कानून को शिकस्त नहीं दे सकते। किसने भी अपनी तरफ से ये नहीं कहा है कि तुम ये बार बार कहते हो, चढ़ाते हो मुझको, ये पूछते हो देह रजू मैं ही करना है, मैं क्या करता हूं का बात यहां नहीं आती। एक कानून है जिसके मुताबिक ये होगा और तुम उसे शिकस्त नहीं दे सकते। और फिर याद रखो कि जब वो फैसला कुन घड़ी आ जाती है, तो फिर तुम अगर सारी दुनिया के खजाने देकर भी चाहो कि उसके कफारे में ये दे दूं और उस हलाकत से बच जाऊं, ये नहीं हो सकता। तबाह होने वाली कौमों के खजाने बिल्कुल ही खाली तो नहीं होते जिस दिन वो तबाह होते। जिस दिन ईरान की तबाही आई थी मदाइन में इस जमात के हाथों, तो एक मदाइन कैपिटल सिटी के अंदर से जो कुछ इन्हें मिला था, ये अरब जैसी कौम बेचारी, इन्होंने तो कहानियां सुनी हुई थी, ये अपनी आंखों के ऊपर यकीन नहीं करते थे कि दुनिया में इतनी दौलत भी कहीं होती है। और एक जगह अभी तो वो थी, ममलकत पूरी भरी पड़ी थी, शिकस्त खाई फौजों ने, ममलकत गई, फौजें खत्म हुई और सरबराहे ममलकत किसरा के जिनका नाम धूम पड़ी हुई तारीख में, आज तक जिसकी धूम पड़ी हुई है, जान बचाता हुआ मारा मारा फिरता रहा अजीजाने मन, कहीं पनाह नहीं मिल गई थी उसको। मुख्तलिफ सल्तनतों में गया, मुख्तलिफ ममलकतों में गया पनाह लेने के लिए, कहीं पनाह नहीं मिली। एक पंचक्की के अंदर मरा हुआ पाया गया था। रमान तुम बेमोजीन, तुम उसे शिकस्त नहीं दे सकते। हाँ, कि उस वक्त अगर सारी दुनिया की दौलत देकर भी चाहो कि छूट जाए कफारे से, उस वक्त नहीं छूट सकते, तबाही मुकद्दर हो गई। वासर नदामत लम्मा राहुल अजाब, कफारा ही नहीं, उस वक्त का रिग्रेट जो किया हुआ है, मुझे अफसोस है कि मैंने किया, ये भी काम नहीं दे सकते। हाँ डॉक्टर साहब, आप हजार कहते थे कि नहीं भी ये छोड़ दो इस चीज को, इससे मौत आ जाएगी, मैंने ये ना छोड़ा, ये कहना भी उस वक्त कुछ काम नहीं देगा। नदामत वो है ना कि जिसके बाद इंसान पलट आए सही रास्ते की तरफ, पलट आने के लिए चलने की कुव्वत चाहिए, फिर उस मोड़ के ऊपर आकर फिर ठीक रास्ते पे चलने के लिए वक्त चाहिए। और अगर ये दोनों चीजें नहीं है, तो वहां ये एहसास होना कि गलत था ये जो कुछ किया, फिर तो कुछ काम नहीं दे सकते। इसीलिए उस वक्त जब तबाही आ जाती है, तो ये नदामत और ये रिग्रेट भी किसी काम नहीं आता, ना कफारा किसी काम आता है, ना उस वक्त ये नदामत किसी काम। वह खुद ही अबाय ना हूं, इसलिए कि कानून ने फैसला दे दिया होता है उनके यहां बिलकिस्त। फिर यहां वही आए कि फैसला कानून ने दे दिया इनके खिलाफ, वहुम ला युज़लमून, कोई ज्यादती नहीं हुई है इनके खिलाफ। वो जो खिलाफे कानून होता है, वो तो ये है ये जो आजकल अगवा करते फिर रहे हैं, कहना ये है कि उर्दन वालों से कहिए कि हमारा वो कैदी छोड़ दें, सऊदी अरेबिया वाले जो वहां बैठे हुए हैं जिनका तो उनके हाथ ही नहीं है, उनके लोग आदमी हैं, उनको अगवा कर लिया जा सकते, वो उनसे कहो छोड़ दें वरना हम इनको मार देंगे। आप देखते हैं कि ये इस अमल के अंदर कोई रब्त नहीं कानून का। हुम ला युज़लमून, नांदली नहीं वहां, ये कि तुम उसे शिकस्त नहीं दे सकते दलील है। अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ध, इस कुव्वत के जोर के ऊपर तुम उसे शिकस्त दोगे। कायनात की सारी कुव्वतें उसके प्रोग्राम को कामयाब करने के लिए रूबा अमल हैं। अब्रो बादो महो खुर्शीद हमां दरकारन, कुरान ने भी दूसरी जगह कहा ये सारा सिलसिला है कायनात इसलिए सरगर्म में अमल है कि किस किसी का कोई काम बिला नतीजा यहां ना रह जाए। ये मकाफात अमल का कानून
ये बुनियादी कानून है, ये सारे बाकी कवानीन उसके खिदमत गुजार हैं, इसके लिए ये सब कुछ हो रहा है। अलाओ इन्ना वादल्लाह हक, तुम आगाह कर दो इनको इस बात से कि खुदा का हर वादा हक होता है। जिसे वादा खुदा का कहा जा रहा है उसे ही हम अपनी जुबान में कानून कहते हैं। कानून का लफ्ज कुरान में नहीं आया और अब अपने जमाने में इसे इन अल्फाज में इस्तेमाल ही नहीं किया करते थे। वो भी अजीब कौम थी, उनके यहां भी इसके लिए वादा का लफ्ज होता था कि उसने वादा कर लिया है अटल है, ऐसा होकर है। बड़ी अजीब चीज है अजीजा ने मान, कौमों के अंदर जब यह चीज पैदा हो जाए बड़ी खुद एतमादी होती है सर, कि वादा कानून की हैसियत ले ले। कौमें जब बिगड़ती हैं तो वहां कानून जूते की हैसियत नहीं रखता, वादा तो एक बार वहां कानून की हैसियत ले ले। कुरान ने इसीलिए खुदा के मुतल्लिक जहां कहा है वादे के मुतल्लिक कहा ला युखलिफ, वो कभी वादा खिलाफी नहीं करता। कितनी बड़ी पाबंदी है जो खुदा अपने ऊपर आयद करता है अजीज आने में। हम जो वादा करते हैं हम भी उसके खिलाफ नहीं करते। अब आप सोचिए कि लंबी चौड़ी बातें छोड़ दीजिए अजीजाने मन, और प्रोग्राम तो एक इतना सा प्रोग्राम वादे का, कौम में इतनी सी बात अगर पैदा हो जाए, वादा करने वाला जो है उसके ऊपर एतमाद आपको ये हो कि ये वादा शिकनी नहीं होगी, कौम की कायाकल्प हो जाती है इतने से। यहां एक्चुअली इतने धोखे नहीं मिलते जितने के इनसिक्योरिटी की जो सेंस है हमारे यहां ना, अदम इत्मीनान और अदम एतमाद की जो तहसात पैदा हो गया है उसका नाम है हुजन, उसका नाम है ये परेशानियां। तो कहा तो है उसने, बड़े यकीन दिलाया है, उसे कहा है वो फिर तुम क्यों मारे मारे वो कोई पता नहीं है क्या होगा। ये है ना हुजन, ये है वो उनके अहद जाहलियत में ये चीज थी कि जब वो किसी से कहते थे कि हां आ जाओ मेरे यहां मैं पनाह दूंगा, उस पनाह देही के बाद यानी कैफियत ये थी उस सरदार की, पनाह दी, पनाह देने के बाद ये मालूम हुआ कि ये शख्स तो मेरे बेटे का कातिल था, किसी और दुश्मन था, उसके हाथों से पनाह दी हुई, उसे कहा कि इत्मीनान रखो इस इलम के बावजूद कि तुम मेरे बेटे के कातिल थे, मेरा वादा जो है वो उसी तरफ स्टैंड कर रहा। वो बाहर से वो जो दुश्मन थे उन्होंने मुहासरा किया हुआ था इसके किले का, इसका दूसरा बेटा कहीं बाहर से आ गया, दुश्मन ने पकड़ लिया, कहा कि उसे हमारे हवाले करो वरना इसको मार देंगे। कहा उसे मैं वादा दे चुका हूं, जिसने एक बेटा खुद मार दिया हुआ था उसका कातिल है अपने हाथ में, कि उसे मैं पनाह दे चुका हुआ हूं, खुद उसके खिलाफ कुछ नहीं, दूसरा बेटा इनके हाथ में आ रहा है कह रहा है कि मैं उसे पनाह दे चुका हूं, मैं वादा खिलाफी नहीं करता, सामने बेटा मरवा दिया उसकी वादा खिलाफी नहीं की। और उसके बाद उसे कहा कि मैं अपनी हदूद से अपनी हिफाजत में तुम्हें बाहर पहुंचाता हूं, कहा कि बाहर पहुंचने के बाद एहतियात बरतना, अपनी हिफाजत कर लेना, मैं इंतकाम लेके छोड़ूंगा तुमसे। आहा अजीज आने मन, जिस कौम की जाहलियत के जमाने में यह कैफियत थी, वो कौम थी कि जब वो खुदा पे ईमान लाई उसने कहा कि ठीक है हमारा खुदा कहता कि हम वादा खिलाफी नहीं करते, हम उसके नाम के ऊपर उठने वाले कभी वादा खिलाफी नहीं करेंगे। और पहली चीज कौम के अंदर बहमी एतमाद, जिसने सुकून पैदा कर दिया था हर एक दिल में, दुश्मन के मुतल्लक भी पता था कि दुश्मन, यानी ये चीज कि अपनी हद से तो तुम्हें मैं अपनी हिफाजत पे बाहर पहुंचा दूंगा, और वही वार्निंग दे रहा है कि उसके बाद मुहतात रहना, इस बेटे का नहीं जो दुश्मन ने मार दिया है, वो जो तुमने मार दिया था उसका इंतकाम तुमसे लेके रहूंगा, अपनी हद के बाहर जाऊंगा। यूं लोग कहते हैं साहब ये चंद सालों में इस कौम ने कर क्या दिया था, ये होती है कौमों की खसूसियात, हर एक को यकीन हो कि ये है इनके यहां का कानून, और खुदा ने जो कहा है कि ला मुबद्दिला लिकलिमातिल्लाह, ये है एतमाद की बात कि खुदा भी अपनी बात के खिलाफ नहीं करेगा, खुदा के ये बंदे क्यों करेंगे मेरे खिलाफ की बात। आज
इंफरादी सतह पे तो ये कैफियत है, इज्तमाई सतह के ऊपर कौमों को बाहमी मुआहदे का कोई एतबार नहीं होता कि कर तो आए हैं पता नहीं है वो क्या करें साहब, चाटते रहिए मुआहदे। रोज मुआहदों की जो मिट्टी पलीद होती है हमारे सामने, पहले तो एक लैंग्वेज नई ईजाद हुई है इबलीसी सियासत में, डिप्लोमेटिक लैंग्वेज हो, बड़े बड़े माहर फन उनको बड़ी बड़ी तनख्वाहें मिलती हैं किस काम के लिए, ऐसे अल्फाज रखे जाएं कि उस वक्त दस्तखत करने वाला तो उनके फ्रेम में आए और कल जो माने हम चाहें वो पहना दिए जाए। ये जो होता है ना कि फैसला हो गया ड्राफ्टिंग कर रहे हैं, समझ में नहीं आता कि क्या बात है, अंग्रेजी नहीं आती है इन्होंने, वो हिंदी च लिख दो, नहीं जी वो ड्राफ्टिंग ये हो रहा होता है, वो जो लिख लिख के काटे जाते हैं ना वो ये होते कि ना इसके तो ये माने यही बनेंगे जब भी लिए जाएंगे, नहीं ये अभी नहीं, जो भी वहां इन अल्फाज में पिट गया बस पिट गया, वादा खिलाफी होती नहीं है और नजर आ जाता है साहब कि क्या हो, पहली चीज तो ये होती। बारह वाद वो कहा कि याद रखो ये हमारा कानून है, इन कानून के मुताबिक होगा यो ही वीत वायदुर जाऊ, याद रखो मौत और हयात के फैसले हमारे इस कानून के मुताबिक होते हैं। अब रही ये बात कि कानून को वाजे होना चाहिए, कानून को ऐसा होना चाहिए कि हर एक तक वो पहुंच जाए, कहा इसके लिए और अजीजा ने मन ये अजीब हुस्ने इत्तेफाक है कि आज रमजान का पहला दर्स आ रहा है और वो आयत हमारे सामने आ रही है जो ठीक इस तकरीब के ऐन मुताबिक थी। ये रमजानुल मुबारक क्या है, ये उसके बाद आखिरी दिन एक जश्न आता है, ये जश्न क्या है? अब तो हमें इतना ही पता है ना कि उर्दू में से मीठी ईद कहते हैं, असी भी सेवियां दी ईद कह देने, या बहरहाल छोटी ईद, बस पूछा जाए कि ये क्या है, वो कहते हैं ईद है। तो भाई ये तो वैसे ईद के तो माने होते हैं हर साल आने वाली चीज, ये अलग बात है कि ईद जो आपके यहां की है वो साल के बाद आती है, ऐ रोजे यारी में नहीं आ जाते हैं, एक महीना पूरा उसकी जश्न की तैयारी का। जीजा ने मन कितना अजीब वो तकरीब अजीम होगी जिसकी तैयारी इस तरह से हो रही, क्या है वो तकरीब, क्यों उसकी ऐसी शानदार तैयारी हो रही है, यही चीज है जो मैंने ये कहा, कहा कि वाजह कर दिया हमने कि ये कौमों की मौत और हयात के फैसले कानून के ताबे होते हैं, कानून यकीनन ऐसा होना चाहिए कि जो वाजह तौर पे हो और कौमों के सामने आ जाए। या अय्युह अन्नास, पूरी नौ इंसानी से कहा गया अजीजा ने मन, उस दौर में भी आलमगीर कयामत तक अन्नास आएंगे, उन सबके लिए ये ऐलान, इसलिए कुरान के लिए कोई पीरियड या वक्फा मुकर्रर नहीं है कि ये आउट ऑफ डेट हो जाएगा, कैलेंडर नहीं है कि जो बदल जाएगा, क़यामत तक के लिए नबुव्वत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जारी है, क्योंकि कुरान मौजूद है। या अय्युहन नास कद जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम, तुम्हारे नशोनुमा देने वाले की तरफ से एक ज़ाब्ता हदायत आएगी। मौइज़तन वाज कहते ही उस चीज को है कि जो हिलाकतों से रोकने वाली शय, वो ये नहीं है जो अब हमारे हर वाज के बाद सिर्फ डबल होती रहती है, फसाद हो जाता है, रोकती है तकरीबी चीजों को, नतीजा क्या होता है, वशफा लिमा फी सुदूर, इस टुकड़े के ऊपर आओ तो अजीजा ने मन कितने दर्स चाहिए मुझे, शफा है दिल की बीमारियों कुरान के अंदर, बमुश्किल बात समझ में आती थी इससे पेशतर, कुरान ने कहा था ना कि जो जो इल्म तरक्की करता चला जाएगा इसके हकायक सामने आते चले जाएंगे। हमारे इस दौर में अजीजा ने मन अगरचे इल्म नफ्स की इस तरह हमारे यहां थी पहले भी, उस पर कोई तहकीक अभी नहीं हुई थी, साइकोलॉजी एक साइंस की हैसियत हमारे दौर में आके बन लगी, इससे पेशतर जितनी तहकीकात थी कौमों की जिंदगी और मौत के मुतल्लिक वो एक्सट्रेनियस खारजी अनासर जो थे उनके मुतल्लिक होती, माशी पहलू इसका क्या है, सियासी पॉलिसी किस किस्म की है इनके यहां, ज्योग्राफिकल कंडीशंस क्या है, आबो हवा इस मुल्क के किस किस्म की है, इन चीजों के मुतल्लिक फैसले किया करते थे,
ज्यादा से ज्यादा ये कि सियासी पॉलिसियां क्या हैं। इस दौर में आके इस नई साइंस ने, जिसको साइकोलॉजी कहते हैं, इसने आगे कहा है कि ये जितनी चीजें तुम गिना रहे हो ये तो महज खारजी चीजें, जराए हैं, असल चीज कुछ और है। असल शय जो है जिसके ऊपर फर्ज या कौम की जिंदगी और मौत का दारोमदार है, वो इसका साइके है, इसका नफ्स है, इसका वो कल्ब कह लीजिए, इसके अंदर एक चीज है, उसकी तब्दीली से हर तब्दीली बाहर की रूनुमा होती है। उसे रोग लग जाता है तो कौमों में जवाल आना शुरू हो जाता है, वो मर जाता है तो कौम तबाह हो जाती है। उसे तकवियत रहती है, तकवियत के लिए तवाजुन का लफ्ज इन्होंने कहा, बैलेंस जिसे आप कहते हैं, कुरान का लफ्ज है, इसीलिए उसने मीजान कहा है अमाल के लिए, अजीजा ने मन तवाजुन बरकरार रखने वाली शय। इन्होंने कहा है कि तवाजुन उसका बरकरार रहता है, फर्द की भी जिंदगी कायम रहती है, सुकून और खुशगवारियों की होती है, कौमों की जिंदगी भी मुतवाजन जब होती है तो सुकून और खुशगवारियों और सरफराजियों की जिंदगी होती है। फर्द अगर उसका तवाजुन खो जाता है, आसाबी बीमारियों के अंदर मुबतला हो जाता है, न्यूरोसिस से कहते हैं। कौम जब इसमें आ जाती है, इन चीजों के अंदर आ जाती है, तो उसके अंदर एक कश्मकश शुरू हो जाती है अफराद के अंदर या मुख्तलिफ ग्रोहों और पार्टियों के अंदर। ये कश्मकश निशानी होती है इस चीज की कि साइके जो है कौम का, उसका बैलेंस बिगड़ गया। जब भी चलते हुए इंसान का जरा सा तवाजुन बिगड़ता है तो लड़खड़ा जाता है ना वो। ये जो कौमों के अंदर फसाद बरपा होते हैं माशरों के अंदर, तो कहते हैं कौम का साइकोलॉजिकल बैलेंस बिगड़ा हुआ होता है। इन्होंने इससे पेशतर तो इनफरादी चीज थी, सिर्फ फर्द की साइकोलॉजी होती थी, अब इनके यहां कौमों की साइकोलॉजी भी है, उसके ऊपर ये चल रहे हैं। और ये बाकी जितने भी अलूम और साइंसेस थी जिन्होंने इतनी अहमियत हासिल की थी, हत्ता कि इकोनॉमिक्स के जिसने हमारे दौर के अंदर इसे कहा ही एज ऑफ इकोनॉमिक्स जाता है, दौरे माशियात, इतनी बड़ी साइंस, इतनी बड़ी सियासत खड़ी हो गई इकोनॉमिक्स की बुनियादों के ऊपर, मार्क्सिज्म की बुनियाद पे। वो कहा कि कौमों की मौत और हयात का मजार ही इस पे है। इन्होंने सबके बरखच्चे उड़ा दिए, कहने के सब गलत है, ये तो अंदर एक चीज है, मैं अब समझा कि दुनिया कुछ नहीं, दुनिया मेरा दिल है, बदल जाने से इसके रंग, हर एक चीज का बदला, कुरान 1400 साल बाद कह दिया, इन्नल्लाह ला युगय्यिर मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरू मा बिअन्फुसिहिम, किसी काम की हालत में तब्दीली नहीं आती ताबत से कि उसके साइके के अंदर तब्दीली वाकई ना हो। 1400 साल पेशतर अज़ीज़ाने मन ऐलान कर गया, कहा साइके का इलाज इन चीजों से नहीं होगा, बिगड़ा हुआ बैलेंस इस तरह से उस्तवार नहीं होगा, तो इन हदायात की रूह से होगा। इसलिए इसको कहा शिफा उल्लिबा फिस सुदूर, तुम्हारी नफ्सियाती कश्मकश जो है ये उसको दूर करने वाली चीज है। ये है कुरान अजीजा ने मान 1400 साल पहले। मैंने अर्ज किया है अभी 50 साल पहले भी ये चीज वर्डिक्ट नहीं दी जाती, होगा यो ही और उम्मीद से बात शुरू कर रहा, कौमों की मौत और हयात का जिक्र चला आ रहा है, कौमों की मौत और हयात के फैसले किस चीज से होते हैं, ये सीने के अमराज, लफ्ज तो यही है ना जो मैंने अर्ज किया है, साइके बिगड़ता है, तवाजुन बिगड़ता है, इसका इलाज करता है, फर्द का भी वो करता है, जमात का भी करता है, कौम का करता है, आलमगीर इंसानियत का करता है। इसलिए या यूह नास कहा है साहब, अभी तक साइकोलॉजी कौमों तक इन्होंने पहुंचाई है, वो पूरी नौ इंसानियत की साइकोलॉजी के लिए कहता है शिफा उल्लिमा फिस सुदूर, इंसानियत के बिगड़े हुए तवाजन को बरकरार रखने वाला। ये खुदम व रहमतुल लिल मोमिनीन, कहा इसके अंदर ये सब कुछ, लेकिन इस शिफा की तरफ ले जाने वाला रास्ता, उसकी रहनुमाई, फिर वो सामान, और सामान भी यहां अजीजा ने मन तभी जिंदगी के लिए जिस सामान की जरूरत है, रिज की नहीं यहां कहा, रहमत कहा है। रहमत उस लताफत वाले सामान को कहते हैं जो लतीफ चीजों की नशोनुमा करता है, साइके जैसी लतीफ तरीन चीज जो है उसके इलाज के लिए जो सामान देता है उसे रहमत कह के पुकारता है।
हुदन व रहमतुन, या यह नास से खिताब है। लेकिन कहा कि बहरहाल इससे फायदा तो वही उठा सकेंगे ना जो इसकी सदाकत पर यकीन रखेंगे। पहली चीज तो सायके की तब्दीली में यह जरूरी होती, इसकी सदाकत पर यकीन भी वो अंधी अकीदत की रूह से नहीं मनवाता कि पहले यह चीज करके आओ अकीदत की बिना पे फिर इसकी तरफ आओ, कहता बिल्कुल नहीं। अकल बसीरत की रूह से, इल्म तदब्बुर की रूह से, इन चीजों की रूह से इसे छान फटक लो। लेकिन जब इस यकीन पे पहुंच जाओ कि वाकई इसके अंदर मेरे लिए शफा है, फिर आओ और उसके बाद देखो ये कैसे शफा देता है। अजीजाने मन, इलाज की कामयाबी के लिए अव्वली शर्त यह है कि आपको डॉक्टर या तबीब के ऊपर एतमाद। और साइकोलॉजी में तो बात ही और है। साइको एनालिसिस जो होता है, तजिया नफ्स जो ये करते हैं, इस तरह से आपको साइकोथेरेपी आ गई है, वो इलाज करते हैं इन अमराज का। लेकिन साइको एनालिसिस वाला हो या उसकी ये शक्ल जिसको हिप्नोटिज्म की आप कहते हैं, ये साइकोलॉजी की एक किस्म, ये सिर्फ उनका हो सकता है जो इस अकीदत के साथ आए इस शख्स के पास कि हमें तुम यकीन है तुम्हारे ऊपर। जो शख्स भी इस यकीन को साथ लेके ना आए, आप हैरान होंगे, साइको एनालिसिस तो बड़ी थोड़ी सी चीज है, हिप्नोटिज्म में बड़ी कुवत होती है। ये उस शख्स के ऊपर हिप्नोटिज्म करते ना असर नहीं करती जो ये यकीन लेके आगे, पता नहीं ये ठीक करे या नहीं करे, मुझे अकीदत नहीं है इसके ऊपर, चलो मैं देख लेता हूं, बिल्कुल कुछ नहीं होता। बुनियादी चीज ये है शिफा उल्लमा सुदूर के लिए कि उसकी सदाकत पर ईमान होना चाहिए, अंधा ईमान नहीं। पहली चीज ये है, ये जितनी आपके यहां की दरगाहों की और जितने भी ये बड़ी बड़ी बारगाहें हैं, उनके यहां से जो इस किस्म के कुछ आप औलादे लेके चले आते हैं और मुरादें लेके चले आते हैं, वहां कुछ नहीं होता अजीजाने मन। ये आपकी अपनी अकीदत है जो वहां लेके जाती है। और फिर आपको याद है जो मैं दोहराया करता हूं, जिसे कहा करता हूं पल्ले बांध दो, वो पंजाबी का तत् कटे आया जेड़ा, ये है सारी चीज जो उसने चार लफ्जों में उस पंजाबी मुहावरे ने तत् कट दिता। पीर मानदे नु खांदा, बिल्कुल पीर को मानना छोड़ दीजिए, आप देखिए पीर ही नहीं रहता, बंदे का पुत्र बन जाता। पीर मानदे नु खांदा, बड़ी अजीब चीज थी जो कह गया। बात यही है जो उसने कहा, फर्क सिर्फ इतना है कि तुम्हें जो पीर की अकीदत के ऊपर ईमान लाने के लिए कहा जाता है, तवाहम परस्ती की बना पे कहा जाता है, ये कर देते हैं वो, तुम्हारी फिक्री कुवतों के स्विच को ऑफ किया जाता है, अकीदत पैदा की जाती है। बड़ी सतही अकीदत ये होती है अजीज़ अनमन, कुरान के अल्फाज में ऐसा पौधा जिसकी जड़ें जमीन के ऊपर ऊपरी हों। ये जो यकीन होता है जिसकी जड़ें पाताल में होती हैं, कुरान कहता है, ये वो यकीन है जो इल्म और बसीरत की बुनियाद के ऊपर यकीन आपको आता है, फिर दुनिया की कोई कुव्वत इसमें किसी किस्म की भी लग्जश नहीं पैदा कर सकती। तवाहम परस्ती की अकीदत की उम्र क्या होती है अजीज़ आदमी, आपकी एक मुराद पूरी ना हो गालियां देने लग जाती नहीं। व हुदन व रहमतुन लिल मोमिनीन, कहा ऐ नौ इंसानी सोचो तो सही कि इस किस्म का अगर नुस्खा किसी को मिल जाए और कैफियत फिर यह हो इस नुस्खे की कि सारी दुनिया के सियाने समझदार फिक्र वाले जमा हो जाए। पहले थे ना था चैलेंज कि उसकी मुता उसके उसकी मिसल एक सूरत दस आयतें भी तुम बना नहीं सकते सारे फिक्र के, कि फिक्र इंसानी कभी इस किस्म का जाब्ता न दे सके। मिले फिर किस तरह से कि इंसान तो दे नहीं सकता। कुल बेफजलिल्लाह व बेरहमत ही, ये सिर्फ उसके फजल और रहमत से है ये कि इतनी बड़ी ग्रां बहाती तुम्हें। कहा तुम महसूस नहीं कर रहे कि ये कितनी बड़ी कीमती शय है, इतनी बड़ी हुआ खैरु मिम्मा यजमाउन, सारी दुनिया की दौलत भी इकट्ठी कर लो उससे भी ज्यादा कीमती और बेहतर शय है, मिली और मिली यूं मुफ्त बेफजलिल्लाह व बरहमत ही। तो कहा सोचो तो सही इस किस्म की वो चीज हो शिफाउल लिमा फिस सुदूर, मौत और हयात का दारो मदार जिसके ऊपर हो, एक पैसा खर्च ना करो तुम उसको हासिल करने के लिए।
एक सदरी नुस्खा हासिल करने के लिए अजीजा ने मन किसी तबीबों के खानदान का पूछो नहीं, कितना कुछ देने के लिए इंसान तैयार हो जाता है। कहता है पूरे के पूरी करारदादीन तुम्हें मिल रही है, एक पैसा खर्च नहीं किया अन्नाश तुमने, कहीं से मिल नहीं सकती थी फिक्र इंसानी आजिज था। बेफजल्लाह व बेरहमत ही, कहा बताओ बीमार को अगर इस किस्म का नुस्खा मिल जाए और मिल जाए मुफ्त, क्या यह तकरीब ऐसी नहीं है कि इसके ऊपर वह जश्न मुसर्रत मनाए? फल यफरहू, ओ जश्न मुसर्रत मनाओ इसके मिलने के ऊपर, यह है ईद अजीजा ने मान। किसी और तकरीब के मुतल्लिक कुरान ने यह नहीं कहा। ये रमजान है क्या? शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, एक ही खसूसियत है इस रमजान की जो बताई गई। तो बाबा रमजान पूछती हूं कि ये क्या है रमजान, क्या तकरीब रमजान, भाई इसमें कुरान नाजिल हुआ, दो लफ्जों में बात कह गया वो, इसमें कुरान नाजिल हुआ, भाई कुरान नाजिल हुआ वो क्या है? कहा कुरान शिफाउल मा फिस सुदूर मौइज़तुम मिन रब्बिकुम हुदन व रहमतुन हुवा खैरुम मिम्मा यजमाउन, वो ये कुरान शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, ये है रमजान जिसमें कुरान नाजिल हुआ। इसमें ये प्रोग्राम दिया, प्रोग्राम की बात तो फिर और करूंगा। कहा कहो है इस काबिल के नहीं कि इसका जश्न मनाया जाए? फल यफरहू, दुनिया की हर कौम कोई ना कोई त्योहार मनाती है अजीजा ने मान, त्योहार मनाने के उनके यहां देखिए तकारीब क्या होती हैं। एरियन कौम हमारे यहां ज़रायत परेशा कौम थी, मौसमों की तब्दीली के ऊपर इनके यहां त्योहार आते थे, जिसमें होली आती थी और लोहरी आती थी और ये बसंत आती थी और ये आते थे। किसी बड़े इंसान के की मौत या उसकी पैदाइश के त्योहार कहीं आते थे, किसी बड़ा वाकया कोई कहीं कोई लड़ाई फतह हुई थी उसकी तकरीब में कोई त्योहार आता था, बड़ी वक्ती और हंगामी चीजें थी। ये कौम जब आई है दुनिया में जिसे हम जमात मोमिनीन कहते हैं, इनके जिम्मे तो कायनात के गैसुओं को संवारने का इतना अजीम फरीजा दिया गया था, इन्हें फुर्सत कहां थी कि ये त्योहार मनाती? इतना बड़ा प्रोग्राम इसके इनके लिए था, लेकिन इसके बावजूद त्योहार जश्न और तकरीब की जरूरत तो होती है, इंसान के लतीफ जज्बात की तस्कीन भी ज्यादा बड़ी जरूरी है। इसकी जिंदगी की गाड़ी खाली पेट्रोल से नहीं चलती, मोबाइल ऑयल उसमें होने चाहिए था। लेकिन कुरान ने अगर कोई एक तकरीब के लिए कहा है तो वो ये नहीं, ना मौसमों की तब्दीली, ना किसी मशाहिर में से किसी का जन्म या मौत का दिन, ना कोई बड़ी लड़ाई का फतह करने की यादगार, कुछ नहीं, एक ऐसा नुस्खा मिलने की तकरीब के जो शिफाउल लिमा फिस सुदूर है, जिंदगी बख्शने वाला जो, ओ मरने वाले तेरी जिंदगी के सामान लेके मैं आ गया। कहो तो ये मरने वाला जिसको जिंदगी मिल जाएगी बाकी उम्र में, उस दिन मनाएगा या नहीं ये तकरीब? जो फल यफरहू, जश्न मसर्रत मनाओ इसके ऊपर अजीजा, ये एक ही हुक्म है कुछ जश्न मनाने, ये है अजीजा ने मन जिसे ईद कहा जाए। बात आई समझ में? और ये है जो उसकी तैयारियों का महीना, इतना बड़ा जश्न उसकी तैयारियों के लिए खासा वक्त चाहिए था। लेकिन जैसा जश्न आम दुनिया के जश्नों से निराला, यानी उसकी तकरीब, उसी तरह से उसके मनाने की तैयारियों का प्रोग्राम भी दुनिया से अनोखा। कामिल तत्हीर फिक्र नजर, कौम में सही डिसिप्लिन पैदा करने का प्रोग्राम, जज्बा जहाद के लिए एक रिफ्रेशर कोर्स, वो जो रिजर्विस्ट साल के बाद एक महीने में जाते हैं ट्रेनिंग की मश्क करने के लिए, ये भूख और प्यास क्या है? जंग में जाने वाले सिपाही के लिए एक खूगर बनाने की बात है ना, पूरी काम को इसके लिए मुजाहिद तैयार करना था, तैयारियां भी इस अंदाज से हो रही। फिर ये जो चीज है, पता नहीं बाद में कब ये आई है, ये जो कुरान का सारे का सारा कुरान दोहराना है,
अब तो मैंने अर्ज किया कि ये कुरान भी ये सवाब के लिए, रोजा भी सवाब के लिए और रात की तरावियां भी सवाब के लिए, उसके अंदर कुरान का दोहराना भी सवाब के लिए, एक माहूम अकीदत। वरना ये भी मैं कह रहा हूं कि जिन्होंने भी ये चीज ईजाद की है, मुझे इससे गर्ज नहीं कि कब ये शुरू हुई है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू की या सहाबा इकराम के जमाने में हुई। बात तो ये थी कि ये पूरा कुरान जो था वो सारे का सारा सामने लाया जाता, यूं तो सारा साल उनके सामने ये होता। अभी कल की बात अजीजा ने मन, मैं क्या अर्ज करूं कि हमारा तो बचपन अभी उस माहौल में गुजरा है, जब भी जाग खुली घर के अंदर से, वो जैसे हजरत उमर ने कहा था कि शहद की मक्खियों के गुनगुनाने की तरह कुरान की आवाजें, जब भी घर में कान खुली कुरान के गुनगुनाने की आवाजें कान में पड़ती। लेकिन वो कुरान तो जो उन्होंने गुनगुनाया था उसमें तो एक तो जुबान उनकी थी, फिर वो तो इसको समझते थे, साल भर इसकी तलावत होती, हर एक के हाथ में ये होता, हर जगह अपने हाथ में होता था। आज हम आशीष करते हैं कि साहब वो लाल किताब जो है मौजे तंग की, देखिए हर चीनी की बगल में होती है, जब कोई मसला आता है, प्रॉब्लम आती है, ये है वो चीज, वो कौम जिंदा रहेगी जब तक, अगर उस कानून के अंदर उनमें है जान ऐसी कि जब कोई प्रॉब्लम आती है वो बैठ जाती है उसको। ये इसलिए हर एक के पास हर जगह होता था कि जब कोई प्रॉब्लम आए इसको खोल के देखेगी ये क्या कहता, हुदम जिंदगी के हर दुराहे के ऊपर बताएगा किधर जाना चाहिए तुम्हें। साल भर ये एक महीना तैयारी का, उसमें ये सारे का सारा पूरे का पूरा कोर्स सामने दोहरा दिया गया था। अभी फिक्र नजर की तत्हीर, जिसमें जान के अंदर वो तवानाइयां जो मुजाहिद को एक सिपाही को चाहिए, महीना भर के लिए ये कोर्स रिवाइज कर दिया गया और इस तरह से नए सिरे से इस काम को तैयार करके और वहां बैठा दिया गया, काहे के लिए, ठीक इसके मिलने के ऊपर सजदा शुक्र भी बजा लाओ और फिर बाहमी मशावरत से नुमाइंदे तैयार करो उस अजीम इज्तिमा के लिए जो ढाई माह के बाद वहां मक्के में होने वाला है तुम्हारा, उस मरकज में भेजने के लिए इंतखाब करो। ये इंतखाब था अजीजा ने मन जो इस प्रोग्राम के बाद होता था, इस तरह से तत्हीर फिक्र नजर लिए हुए कौम का इंतखाब जो होता था, आप सोच सकते हैं क्या इंतखाब वो नहीं होगा कि वो इज्तिमा जो था ये थी अजीजा ने, ये वो चीज जो इकबाल किया गया कि ईद आजादा शुक्र है मुल्क को दी, सब दो लफ्ज ये शख्स कह जाता है, क्या बात है, शुक्र है मुल्क को दी, दोनों चीजें आ गई, दीनों दुनिया, ईद आजादा शुक्र है मुल्क को दी, हर ईद के बाद इनकी ममलकत में इनके दीन के निजाम में ताजा शुक्र पैदा होता था। ईद महकूमा हजूम मोमिनीन, यहां मोमिनीन का लफ्ज भी अजीब लाया है ये शख्स, हजूम मोमिन, अब तो वो हजूम भी नहीं रहता, उस बचपन के हजूम में भी एक तभी खुशी तो होती थी, हम बच्चों को नए कपड़े मिलते थे, नया जूता मिलता था, उस दिन इतने पैसे मिलते थे कि शाम को जिनका हिसाब नहीं देना पड़ता था कि कहां खर्च किए, वरना रोज के पैसे का तो बताना पड़ता था कि लिया कि पैसे था, बगैर हिसाब रिस्क मिलता था उस दिन। अजीजा ने मन ईदगाह में जाते थे तो कम से कम एक दिन तो देखते थे कि कौम में हर एक को नए कपड़े पहने हुए देखते थे, कोई फटे कपड़े वाला नहीं होता था, कोई पुराने कपड़े वाला वहां नहीं होता था, इतनी खुशी होती थी, हर घर में सेवियां पकती थी, हर घर से खुशी की आवाज आती थी, गए गुजरे दौर में भी अजीजा ने मान। अब इस हजूम मोमिनी को ईद के दिन जाके देख लीजिएगा, 80-90% तो वो होता है जिनको नया कपड़ा भी उस दिन नसीब नहीं होता, और अब तो शायद पुराने भी बाकी ना रह गए। हजूम मोमिनी में भी हम यहां पे आ गए और ईद आजादा शुक्र है मुल्क को दी। अजीजा ने मान, ये था ये तैयारी का महीना रमजान का। मैंने कहा था कि ये उसने इत्तेफाक है कि ये पहले ही दर्स में ये आयत सामने आ गई और ये है जिसको आप ईद कहते हैं, सूरह यूनुस की आयत 58-58 तक हम आ गए, 59 से हम आइंदा लेंगे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम।